मोहम्मद अदनान उर्फ शेखुपुरा। इन्होंने भाइया वायरिंग की हैगी आ सारी अंडरग्राउंड। पहले तुहानू अंडरग्राउंड वायरिंग दिखाने तो बाद च दूजी वायरिंग दिखाने जी। फिक्स करने है ना, फिक्स करने फिक्स होए पे इन्हां दे उत्ते दूजा माल पाना हैगा जे। गुट्टी भी पाई है। ये आ गई सेवरेज। ये वाशरूम। ये पाइप यूज कर रहे हैं हम। इधर है मोहम्मद अदनान वॉशरूम में काम कर रहे हैं। ये देखें, ये देखें। इधर से पाइप जाना बाहर, उसे खुड्डा मारना, बाहर होदी बन जाएगी।